हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। गुड मॉर्निंग गाइस आप सभी को। फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है कि बहुत दिनों से मुझे खांसी बहुत ज़्यादा हो रही है और खांसी मेरी छूटी नहीं रही है यार। तो इसीलिए मैंने बनाया है आज काढ़ा। क्या आप देख सकते हो, वो भी बहुत ही मतलब ऐसे ऐसे चीज़ में डाले ना यार कि खांसी तो छूटना ही है भाई। अब जा के थोड़ी बहुत राहत मिल रही है क्योंकि मैंने पी लिया है। ठीक है, अब जा के थोड़ी रिलैक्स मिल रही है यार। आप भी चाहते हो भाई कि यदि किसी को खांसी वांसी हो रही है, आप चाहते हो कि मैंने ये काढ़ा कैसे बनाया है भाई, तो आप फटाफट से कमेंट करना कि काढ़ा बनाओ, तो मैं फटाफट से आपको काढ़ा बना करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम लोग इसको बनाते हैं। बट हाँ, इतना बता देता हूँ भाई, बहुत यूनिक तरीका है इसमें। ऐसा नहीं है जैसे आप घर में बनाते हो। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।